প্রেসার কেমন লাগলো? ভালো, খুব ভালো কি মোটামুটি ভালো কি খুব ভালো? ভালো ভালো, हाँ एकदम भालो। हम लोग साउंड चेक करेंगे। यूनिफिक कंपनी का 15 इंची और 18 इंची स्पीकर। आप साउंड सुनो। हाँ भाई प्रेसार केमन लागलो? ভালো, খুব ভালো কি মোটামুটি ভালো কি খুব ভালো? ভালো ভালো, হ্যাঁ एकदम ভালো। দেখো ভাই তোমাকে যে স্পিকার দেওয়া হয়েছে ইউনিফিক্স কোম্পানি PD 1850 আর ইউনিফিক্স কোম্পানির 600 ওয়াটের 4 ইঞ্চি ভয়েস কয়েল আর 5 ইঞ্চি ভয়েস কয়েল স্পিকার দেওয়া হয়েছে না? সাউন্ড স্যাটিসফাই আছো তো? एकदम। মানে বাজেটও বেশি টাকাও বেশি পড়লো না কি? হেভি প্রেসার আসতেছে না? हाँ, चलो सब भालो আছে। है हेवी। देखो देखो भाई ये है टी-बिन, ठीक है। ये इसको बंगला में T18 कहा जाता है और ये 75 आप लोग देख सकते हो। आप किसी को भी लेना है तो भाई तुरंत हम लोग से संपर्क करके ये ले सकते हो। और क्या मैं चेक किया था मालूम है, ये यूनिफिक्स कंपनी का सिंगल 18 डाले हैं, यूनिफिक्स कंपनी का स्पीकर भी डाले हैं। और यहाँ पर देखो स्टेंजर का 8K डाले हैं। यहाँ पर देखो स्टेंजर का 8000 वाट डाला है, स्टेंजर का ओरिजिनल मिक्सर भी डाले हैं। और यहाँ पर देखो दाची का 10 kVA का स्टेबलाइजर डाले हैं, यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है। ये है 10 kVA का स्टेबलाइजर। मॉडल नंबर है, यहाँ पर देखो मॉडल नंबर है RPS 10130PA, यहाँ पर देखो, ठीक है भाई। किसी को भी लेना है तुरंत संपर्क करके ले सकते हो। सेटअप यहाँ पर देख सकते हो, T18 और 75 का साथ में साउंड दिए हैं।